हेलो मेरे मैकेनिक दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ टाइमिंग चैन भी नई, क्रैंक की रॉड भी नई, पिस्टन भी नया, पैड भी नया, चिड़िया भी नया, फिर भी क्या आवाज़ करता है। तो कभी कभी क्या होता है गाइज, ये जो 6 नंबर का एलंकी नट होता है, इसके अंदर एक कटोरी टाइप का थोड़ा कटा हुआ बना रहता है। तो इसको कभी कभी मिस्त्री लोग उल्टा लगा देते हैं, तो इसमें से बहुत बड़ी दिक्कत होती है। इसको सीधा ही लगाएं, और ये नहीं तो टाइमिंग गलारी हमारी आगे पीछे होती, यही आवाज़ करती। इसमें यही दिक्कत थी, मैंने सही कर दिया है। अगर पूरी वीडियो चाहिए सनी टेक्निकल राजपूत में जा सकते हैं। अब देखिए और वीडियो का पूरा एंजॉय लीजिए। अपनी गाड़ी में भी ऐसा काम करवाते हैं तो ये चीज़ ज़रूर जानकारी रखें। और 5 किलोमीटर बाद आपकी गाड़ी में इंजन बनवाएं। 5 किलोमीटर बाद ये रॉकर चिड़िया दोनों साइड की इनको कसवाना पड़ेगा। और ये कार्बोरेटर भी साफ़ करा लें, चौक वोक बढ़िया चलता रहे। और ये हमारे पास प्लाटीना है, एस है 100 सीसी। और इधर ये फिल्टर भी खुलवा लें, इधर चैन भी बढ़िया डीजल से मस्त धुलवा कर बनवा लें, दोनों प्लग साफ करवा लें। और गाइस यहाँ पर देखिए चिड़िया में कितनी चाल है, टक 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 बोल रही है। और ये कार्बोरेटर भी अच्छे से साफ करा लें। वीडियो में आगे मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।